अच्छा भैया बोले। ये बीएसएससी के द्वारा प्रथम इंटर स्तरीय जो बहाली निकाली गई थी 2014 की वैकेंसी है। और बड़े ही बेशर्मी की बात है कि 7 साल हो जाने के बाद भी अभी तक इसकी मुख्य परीक्षा का रिजल्ट घोषित किया गया है, लेकिन उसमें भी रैंक नहीं दिया गया है। सिर्फ नाम के लिए रिजल्ट प्रकाशित किया गया और उसमें पंचायत सचिव के पद के लिए जो था वो वांछित योग्यता में था टाइपिंग, और अभी जो है अनिवार्य कर दिया गया, यानी कि 2 साल जॉब करने के अंदर, जॉब होने के 2 साल के अंदर टाइपिंग टेस्ट लेना था। लेकिन अभी क्या कर दिया गया है कि पहले आपको टाइपिंग देना है, और उस टाइपिंग में भी क्या उसका रहेगा, स्पीड रहेगा, क्या एरर रहेगा, कोई इस संबंध में सूचना नहीं दी गई है। मंगल फॉन्ट होगा, उसमें क्या रहेगा नहीं रहेगा, इसके बारे में कोई सूचना नहीं दी गई। और सिर्फ ये बिहार के लाखों युवाओं के साथ छलावा कर किया जा रहा है, मानसिक रूप से तनावग्रस्त किया जा रहा है। और आप सोच सकते हैं 2014 की वैकेंसी और ये 2021 मार्च गुजर रहा है और इसका ये हाल है। अभी रैंकिंग भी नहीं दिया गया, उसके बाद टाइपिंग बाकी है, कब रिजल्ट आएगा, कब ज्वाइनिंग होगी। और ये लाखों युवाओं से जुड़ा हुआ सवाल है। जो 2014 में फॉर्म भरे होंगे उसमें से कितना शादीशुदा हो गए होंगे, कितना का एज खत्म हो गया होगा, कितना का क्या हो गया होगा कहना मुश्किल है। लेकिन अभी भी इन लोग को शर्म नहीं आ रही है। और जब छात्र बार बार यहाँ ऑफिस में आ रहे थे, इनको डरा धमका के भगा दिया जा रहा है। लेकिन आज हम लोग आए हैं तो बीएसएससी अपना सारी ताकत आजमा ले और हम लोग को भगा के दिखा दे। हम लोग भागने वाले नहीं है। इस बारे में सूचना देनी पड़ेगी, बीएसएससी को इस बारे में सूचना देनी पड़ेगी कि वो क्या चाहती है, आखिर वो क्या चाहती है, उसको सूचना देनी पड़ेगी। जब नोटिफिकेशन में नहीं है तो फिर अचानक से आप कहाँ से ये ला दिए कि अभी आपको टाइपिंग देना पड़ेगा। नोटिफिकेशन में तो नहीं है ऐसा, तो नोटिफिकेशन के अनुसार बहाली होनी चाहिए। और टाइपिंग भी अब अदर पोस्ट के लिए भी ले रहे हैं, उसमें भी कुछ क्लियर नहीं किए हैं कि मंगल फॉन्ट पे लीजिएगा तो कैसे लीजिएगा, उसका स्पीड क्या रहेगा नहीं रहेगा, कुछ भी क्लियर नहीं है, सिर्फ टाइपिंग लिया जाएगा। तो ये सीधा सीधा आरसीपी टैक्स वसूलने का है कि छात्रों को, जो मेरिट वाले छात्र हैं, उनको पता ही नहीं चले कि टाइपिंग कैसे लिया जाना है। और जिनसे पैसा लिया गया है उनको बहाल कर लिया जाएगा और मेरिट वाले बाहर हो जाएंगे। तो सीधा फंडा यही है। वरना आयोग को क्या इसमें परेशानी लग रही है कि वो नोटिस जारी करके बताती कि क्या स्पीड रहेगा, क्या रहेगा नहीं रहेगा, क्या रहेगा, क्यों नहीं बताया जा रहा है। अचानक जब रिजल्ट आता है सब इंतजार कर रहे हैं कि रैंकिंग आएगा, ज्वाइनिंग होगा, तब नोटिस आता है कि टाइपिंग लेंगे। उसके बाद टाइपिंग के लिए टेंडर दिया जाता है एजेंसी को, उस टेंडर के लिए 4 बार 5 बार डेट बढ़ाया जाता है। अब बताइए, आप एग्जाम के लिए कोई नोटिस जारी नहीं करते हैं, कभी नोटिस जारी करते हैं तो एग्जाम नहीं लेते हैं, टेंडर के लिए बार बार नोटिस जारी कर रहे हैं। उसी तरह आप जो टाइपिंग लिए उसके लिए नोटिस पहले क्यों नहीं जारी किए? आप उसके लिए नोटिस जारी किया जाना चाहिए था। अब 7 साल से आप सोए हुए थे और अभी जब ज्वाइनिंग का बात आया तो आप कह रहे कि टाइपिंग लेंगे। तो ये जो आप लोग सोच रहे हैं बीएसएससी के चेयरमैन और अध्यक्ष महोदय, तो सुन लीजिए कि हम लोग अब डरने वाले नहीं हैं। और एक चीज़ और, जो द्वितीय स्नातक स्तरीय और तृतीय स्नातक स्तरीय, द्वितीय इंटर स्तरीय और तृतीय स्नातक स्तरीय की बहाली की बात जो 4 साल से कह रहे हैं कि अगले महीना में आ जाएगा, अगले महीना में आ जाएगा, तो अब ये सब बोलना छोड़िए। अब फाइनल बताइए कि कब आप तृतीय स्नातक स्तरीय का वैकेंसी दीजिएगा। नहीं तो अब बिहार का लड़का आप पे केस ठोकेगा अफवाह फैलाने में और युवाओं को गुमराह करने में। हर महीने में पेपर में छपवा देते हैं कि अगले महीना वैकेंसी आएगी, तो गुमराह करना बंद कीजिए, अफवाह फैलाना बंद कीजिए।